much. Hello friends, I'm audible. Hello. Hello friends, am I audible? Just let me know so that we can start up with the lecture. And just hold on for a second. just hold on for 1 minute. It would be fine. Designer pair. Hmm.
मैं लिखे आ रहे हैं बेसिकली फ्रेंड जस्ट जस्ट फॉर कुछ एक मिनट बस चलने वाला है कॉल कर हेलो सो फ्रेंड्स लेट्स स्टार्ट आई विल गेट इट विल बी गेटिंग सॉल्व विद इन अ शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम व्हाटएवर वे द प्रॉब्लम दैट इज देयर टेक्निकल इश्यूज जो भी है सो हाउ इज द प्रिपरेशन दैट इज गोइंग ऑन फॉर एवरी स्टूडेंट प्रिपरेशन आपकी सही हो रही है दैट इज मोर इंपॉर्टेंट एंड आई एम हेयर टुडे टू डिस्कस अबाउट the current affairs friends I would be covering current affairs from 11 different sources myself Lachman Singh Maluka and current affairs is very much important organ for the student and it is an area where the students are most confused ki kahan se padhna hai kya padhna hai n number of multiple sources are there n number of compilations are coming up in the market so it is important to cover it very comprehensively The friends at Unacademy, there is another thing that has started is Unacademy Plus. At Unacademy Plus, different educators are there. These various educators, they come from different field. For example, some are experts in history, some are experts in geography, experts in polity, economy, environment. And once a student subscribe to these things, it becomes very much easy ki aap kabhi bhi class dekh sakte ho. Any number of time you can watch the classes and it's a monthly based subscription also. You can also join, for example, for 6 months or for example, 1 year. And if you use my referral code, that is Lachman Singh Maluka 3909, if you use my referral code, you'll get an additional 10% discount on it. Ab kafi jyada benefit ho jayega. And other things would be there. So what is important is all the courses at Unacademy Plus are very well structured courses. And all the educators that are there, that are teaching different courses, are also top educators and not only this friends you'll also have an option in the way you can study history from different multiple educators jo aapko acha lage aap unse kar sakte hain and the best part of this is there would be a weekly quiz that would be organized and a doubt clearing session would be taken up separately normally what happens is for example whenever you join any academy you have to fees is you have to pay lakhs and lakhs of the fees and that's a problem all the students who are there they do not come from a well off background jiski wajah se it becomes very much difficult ki puri ki puri 1.5 lakh fees 2 lakh fees dene kya possible hai students ke liye that is very much difficult
And it is at Unacademy Plus, things have been made comparatively easy for all the students. Ab ghar baithke hi top educator se pad sakte ho. And it is that all the top educators, they are experts in their field. Normally what happens is, for example, whenever you join an institute, the problem is that the weekly quizzes are not being organized or the doubt sessions are not being taken up clearly. Here, after every 3 to 4 classes, there will be a doubt session that would be taken up. And that is the most important aspect. The friends, if you use my referral code, that is Lachman Singh Maluka 3909, you'll take an get an additional 10% discount on the Unacademy Plus subscription. At Unacademy Plus, I would be taking up separate courses. The courses that I would be taking up at this place is, for example, ancient history, I'll be dealing it very comprehensively. Answer writing, that is one of the core strength of mine. I will be covering more than 700 questions for covering paper 1, 2, 3, 4 in the answer writing session. Or sab ke questions ke mortal answer aapke saath discuss kare jayenge. Normally hota kya hai ki whenever we are also preparing for the civil services, jab pehle hum exam de rahe the, the problem was there n number of websites are available. Lekin ek acha answer kya hai, starting kis tarike se karni hai, that is what the problem is. That is what has to be solved. I will be taking up all the questions that with a proper introduction, proper body part, proper conclusion. Normally what happens is ki aapka dil karta hai ki agar koi bhi question jo UPSC ne puch liya, main to likhunga ya main likhungi. That is what has to be ignored. It has to be within the domains ki aapko ye pucha gaya, aapko yahi likhna padega. Same question ke piche discuss aata hai, same question ke piche comment aata hai, same question ke piche critically analyze aata hai, ya kuch aur aata hai. Friends, the introduction changes for these questions. Same is the body part and the conclusion. The flow of the answer will also be separate. It is very much important at that point of a time ki aapko ek proper ek guide ho aapke paas, and for that I am there to help you in answer writing. Firstly, secondly, along with these courses, for example, I would also be covering geography mapping. Along with geography mapping, I would be taking up this the test series that would be there, and the current affairs I would be covering from 11 different sources. The 11 different sources that would be taken up by me, for example, that would be 4 newspapers would be covered. Along with the 4 newspapers, what India Yearbook would be covered, Yojana, Kurukshetra, these would be covering, I would be covering. Along with this, Science Reporter, PIB, and whatever important sources are there, I would be covering this current affair from 11 different sources. Starting the class, so you are asking about what is the coupon code. Coupon code is on your screen. It is Lachman, LachmanSinghMaluka 3909. This is the coupon code, the referral code that you can use, and you'll definitely get a 10% discount on this. Firstly. Secondly, Anji, Rajkumar, Thaat, Raja, Chaudhary, Niteshpal, Uday Bhaskar, Abhishek, Bharti, and everyone. A very good evening to each and everyone, and we are starting with the class. Current affairs, friends. There are chances that there can be 5 questions from current affair. There are chances that there can be 20 questions from current affairs. This is a problem with the changing trend of UPSC. That is the reason it becomes very much important to cover almost each and every aspect that is coming in different newspapers. Geography ka current affair, geography ke bahut sare aise questions aate hain which can be directly with the current affairs. That is, can be covered for the prelims as well as for the mains also. Bahut sare questions aise hote hain geography mein. Firstly, secondly, environment ke question. That has to be covered from Science Reporter. Science Reporter basically approximately has 50 pages. Lekin agar UPSC ke hisab se kiya jaye, that it needs not more than two pages, that is what is required from our perspective. So it is very much important ki aapko pata hona chahiye kya padhna hai aur kya nahi padhna aur kahan se kya padhna hai. Very much important. In Manorama yearbook. Manorama yearbook kaafi moti yearbook hai. Lekin if there is a person that would guide you ki Manorama mein aapne kya padhna hai, that would be very much simple. I'll tell you an example. Dances ke question pichle 3-4 saal mein kuch na kuch ek aadha question definitely aa jata hai.
N number of books are available, बड़े बड़े ग्रंथ भी अवेलेबल है जस्ट फॉर आर्ट एंड कल्चर ऑल्सो. कभी क्वेश्चन उनसे सॉल्व हो पाता है, कभी क्वेश्चन उनपे सॉल्व नहीं हो पाता. बट वॉट इज इंपॉर्टेंट, एक एग्जाम्पल देता हूं कि आपने कहां से क्या पढ़ना. कभी कभी क्या होता है कि एक आधा पेज पढ़े से ही आपका काम हो जाता है. फॉर एग्जाम्पल मनोरमा ईयर बुक में जब आप उसका इंट्रोडक्शन देख रहे हो, उसका इंडेक्स देख रहे होगे, वहां पे होगा आर्ट एंड कल्चर ऑफ इंडिया. और आर्ट एंड कल्चर इज गिवन इन लेस देन 1/3 ऑफ अ पेज. 1/3 ऑफ अ पेज से भी कम दिया हुआ है मनोरमा में, और वहां से कम 3 क्वेश्चन आ चुके हैं. आधे 1/3 ऑफ अ पेज मनोरमा वैसी छोटी सी बुक है, उसके भी 1/3 पेज में से 3 क्वेश्चन आ चुके हैं यूपीएससी में पिछले 5 साल से. व्हाट आई एम सेइंग इज यू शुड नो व्हाट टू रीड एंड फ्रॉम वेयर टू रीड. N number of things are given in India book also. India book मैंने पहले भी promise किया था when I was discussing a 90-day strategy on how to crack UPSC prelims. वहाँ पे what I did from my part was I marked the pages which is important. एक environment की book आती है बरूचा की book, approximately 280 pages 250 pages की book है. वहाँ से कुछ 12 pages mark करवाए थे मैंने. And those 12 pages are not given at other places. सेम इज द केस एनसीईआरटी है, जीसी लॉन्ग है, पर खुलर है, काफी मोटी बुक है, मोर देन 900 पेजेस आर देयर ऑफ खुलर. जो एनसीईआरटी में अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज नहीं किया हुआ है, आई हैव मार्क्ड द पेजेस, एप्रोक्सीमेटली 20 पेजेस आर देयर. जब वो डिस्कस कर रहे हैं 90 डेज की स्ट्रेटेजी, इट्स अवेलेबल एट अनअकैडमी चैनल ओनली. व्हेन वी आर डिस्कसिंग दीज इट बिकम्स वेरी मच इजी कि आप उस 20 पेजेस को फोटोस्टेट करवा लो. ऐसे कि आपको खरीदने की भी जरूरत नहीं है, फोटोस्टेट करवा लो एंड थिंग्स विल बी क्लियर. फोटो स्टडी करवा लो एंड थिंग्स वुड बी वेरी मच क्लियर. तो वो काफी ज्यादा आपका फायदा हो जाएगा उसके लिए. फर्स्टली, सेकंडली, करंट अफेयर्स इट इज वेरी मच नीडेड दैट वी हैव टू स्टार्ट फ्रॉम कवर वेरी डिफरेंट एरियाज. एग्जांपल, देयर आर सर्टेन स्टूडेंट्स जिनका करंट अफेयर अभी तक कवर नहीं हुआ होगा. देयर वुड बी सर्टेन स्टूडेंट्स जिनका करंट अफेयर कवर तो हुआ होगा लेकिन बीच बीच में से हुआ, ये रह गया, ये हो गया, ये रह गया, ये हो गया. थर्डली, at this point of a time when approximately 80 days are left, to usse kya ki yaar ab current affair kahan kahan se padhe. And the students what happened is ki ye bhi utha liya, ye notes utha liye, ye yahan se bhi kuch na kuch jugad karne ki koshish karte hain, iski compilation utha li. Bahut baar aise hota hai, last 2-3 saal se to ho hi raha hai. Whatever material is available in the market, पढ़ने वाले literally बहुत बार तो हमने खुद काफी बार हम भी we go through the various material that is available in the market. पूरे के पूरे magazine में पढ़ने वाले गिनती के 5 पेज होते हैं, उसको 150 पेज में explain किया होता है. 5 पेज in the sense कि कहीं पे 2 लाइन काम की, कहीं पे 1 लाइन काम की, कहीं पे 5 लाइन काम की, कहीं पे 4 लाइन काम की है. That is not what is required for prelims perspective. और बहुत बार important facts होते हैं, वो miss किए होते हैं. Because these notes are not prepared by the experts, but mostly the notes are prepared by the students who have themselves not qualified even for the mains. और आप लोगों को सब पता है. Therefore, it is very much important कि आपको prelims निकालना है, to the point ही पढ़ के कभी कभी prelims निकल जाता है बहुत बार. बहुत extension है. So what is important is कि it has this area of current affairs has to be covered in a very very comprehensive way. But एक पेज में कभी कभी 2 लाइन ही काम की होती है, जहां एक पूरे का पूरा न्यूज़पेपर आर्टिकल पढ़ रहे हो, पूरे के पूरे न्यूज़पेपर आर्टिकल में जो काम की लाइन होती है वो 2 या 3 लाइन ही होती है. और कभी कभी स्टूडेंट क्या करता है कि वो 2-3 लाइन सोते सोते पढ़ जाता है. नॉर्मली वॉट हैपन्स, This is a responsibility of an educator. This is the responsibility of an expert. कि आप बच्चों को सही गाइड करो कि यार ये बेटा काम का है, ये पढ़ लो, इसको छोड़ दो. That is sufficient from prelims point of view. Whatever I would be covering is, मैं बहुत ही बड़ा इतिहास सुनाने वाला स्टोरीज की नहीं सुनाऊंगा. अगर कहीं पे 4 पेज लिखे हुए हैं इन द न्यूज पेपर, इन द मैगजीन्स दैट आर अवेलेबल, और फॉर एग्जाम्पल इंडिया एयर बुक, फॉर एग्जाम्पल मनोरमा, मैं आपको 4 पेजेस में से जो 4 लाइन काम किया, दैट इज व्हाट आई वुड बी डिक्टेटिंग आफ्टर एक्सप्लेनेशन. अगर जरूर तो ये पहले एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन अगर फैक्ट्स ही हुए तो सिंपली आपको देंगे. आई वुड बी डिक्टेटिंग ओनली दोज 4 लाइन्स. फॉर एग्जाम्पल इंडिया एयर बुक,
approximately 900 pages. But what I would be covering in India Air Book would not be more than 50 pages. Yahan se do line kaam ki utha lo, yahan se char line kaam ki utha lo, yahan pe 10 line kaam ki utha lo. That is the way a student has to do. And here I wouldn't be taking the classes. For example, kuch classes is free. For the other classes, very cheap also. You can subscribe, aapko referral code bhi diya hua hai. You can subscribe, or 10% discount aapko mil raha hai na. Current affair friend, I can assure you one thing. Covering from 11 different sources, from the past experience of 3 years that I am teaching, current affair itna comprehensively karwa dunga, or it is not overconfidence, but I confidence se bol raha hun, itna comprehensively karwa dunga, aapko nahi aata hoga, padosi ko definitely nahi aata hoga. This is the level of the hold that I have on current affairs. Jitne subjects padha raha hu, yahan pe abhi current affair ki baat ho rahi hai. What is required from the newspaper point of view? Jo newspaper mein agar 4 line hai, prelims mein 4 line hi aayegi, to aapko 4 line hi karwaunga. 5th line, I will not be dictating. This is the level of precision that we need to have while we are preparing for the current affairs. Aur aapko pichle analyze kariye papers mein. Kya aapko conceptual puch rahe hain pre mein? It is a fact that is asked in a conceptual way. Aur bahut baar to kya hota hai, schemes hai ji, batao iske 4 point hai ki nahi hai. What XYZ exercise has been conducted, XYZ things are in news, kis context mein news mein, that is more than sufficient. Usi context mein what we have to do. Some messages are coming. Sir, pre hi nikalna hai. Chaudhary Ritesh, it is pre and means that has to be there. Just Pavinder Singh, just limited the sources. Pavinder Singh, what I would be covering at this place, at this platform is ki aapko sources mein diversified dene wala hoon. Lekin us sources mein jo 4-4 line hai, 2-2 line hai, jo kaam ki hai, wahin pe karenga. That is what is required. Utna hi karwaya jayega, chahe main diversified sources hai, that is my responsibility to cover from different areas. पर जब आपके लिए मैं दे रहा हूं, this is on a free platform that I would be giving some classes, जब आपके लिए दे रहा हूं तो आपको तो वो पॉइंट्स ही डिक्टेट कर रहा हूं ना, so do not worry about this. The students who are not doing coaching, Shiv Narayan, ये free platform है यार, यहां पे coaching हमने जरूरत ही नहीं बोला कि आप coaching join करो. Next, yes sir, what about the Shiv Narayan, for this current affairs, you have definitely the PDF would be uploaded. आपके पास अभी PDF मेरे को हिसाब से नजर आ रही होगी आपको. And for the India Air Book, यहाँ पे भी cover करवाऊँगा. India Air Book में के pages में से lines भी mark करवाऊँगा और शंकर की book में से भी कुछ जो 40 to 50, 60 pages mark करवाऊँगा. जो आप 60 pages पढ़ लोगे plus some alternative sources जो मैंने 90 days की strategy है आप देख सकते हो. That is available on the YouTube free itself. Lachman Singh Maluka डालोगे, Unacademy डालोगे, आपको मिल जाएगा वहाँ पे 90 days की strategy. I've discussed it very comprehensively. और with the next days, just starting by the end of this March, मैं India Air Book जैसी आती है, उसके 5-4 दिन के बाद I'll mark the lines कि ये lines पढ़ लो. अगर question आना हुआ India Air Book से, तो इन lines में से आ जाएगा, else it would not be there. Firstly, secondly, शंकर की book है, काफी dry book है. Approximately more than 300 pages, you can guess, और होगी majority students के पास. 300 pages में से जो काम के पेज आपके पढ़ने के लिए 50 to 60 pages, उन मतलब की lines की इतनी lines mark हो जाए कि 50 से 60 पेज बन जाए. I would be marking those lines for you people and that would be free of cost. daily आओगे क्या? नहीं नितेश, I won't be available daily, पर जैसे भी हफ्ते में एक दो classes जैसे भी होगे, I would be definitely taking up. तो start करते हैं with the class. Something I would be covering now, or with the passage of time, current affairs would be covered comprehensively. So one of the type of question that can come in prelims current affair is various exercises that are there. Naval exercises, India or konsi country ke beech mein. Saurav Rajput, not... आपको ये नहीं बोलूंगा कि आप कौन से इंस्टीट्यूट का करंट अफेयर पढ़िए, लेकिन मैं ये बोलूंगा कि वॉच माय टू क्लासेस देन टेक योर डिसीजन. मैं दो क्लासेस में उतना करवा दूंगा जितना वो 4 मैगजीन में नहीं करवा पाएंगे. दिस इज फॉर अश्योरिटी. और आई विल नॉट नेम एनी इंस्टीट्यूट. एक का छोड़ो, आप 4 का उठा के देख लेना, उससे भी कहीं ज्यादा करवाऊंगा और बहुत ही कम पेजेस में करवाऊंगा. दिस इज एन अश्योरिटी. जितना वहां पे 100 पेजेस में दिया हुआ है, पूरे का पूरा एक मैगजीन मैं 10-12 पेज में खत्म कर दूंगा. हाँ जी, गुड इवनिंग प्राची. चलो स्टार्ट करते हैं. द वन टाइप ऑफ द क्वेश्चन दैट इज कमिंग
in UPSC at this point of time is the various exercises that are there. कि कौन-कौन सी एक्सरसाइज कौन सी कंट्री में है. I'll fast जल्दी-जल्दी जितना भी होता हम कवर करने की कोशिश करेंगे फर्स्ट क्लास में. फॉर एग्जांपल वरुणा, इट्स एन एक्सरसाइज बिटवीन इंडिया एंड फ्रांस. श्रीनेक्स, एक्सरसाइज बिटवीन इंडिया एंड श्रीलंका. इंद्रा, एन एक्सरसाइज बिटवीन इंडिया एंड रशिया. हैंड इन हैंड बिटवीन इंडिया एंड चाइना. मालावर, इंडिया यूएस एंड जापान इनके बीच में है. सिम्बेक्स बिटवीन इंडिया एंड सिंगापुर. कॉन्कन, दैट इज अ नेवल एक्सरसाइज बिटवीन इंडिया is India and Britain. Ostendex is between India and Australia. Corpath is basically a naval exercise between Corpath is India, Indonesia. Ostendex is India, Australia. Sahyog is India, South Korea. Sahyog काफी ज़्यादा अलग-अलग exercises हैं. कुछ India के दूसरे South Korea के साथ है, कुछ other country के साथ है. Samprithi is between India and Bangladesh. Naseem Al-Basir is between India and Oman. There are some Air Force exercises which are important from prelims point of view. For example, Indradhanush is between India and UK. आपके लिए सब PDF is available, कोई problem नहीं है. मैं आपको जैसे-जैसे I am just focusing upon the areas, कुछ areas यहाँ से question बनते हैं. PDF आपके पास available है, you can note it down. आप कैसे भी कर सकते हैं. So that won't be a problem for you people. My aim is कि जल्दी से जल्दी आपको ज़्यादा एक जगह पे करवा दिया जाए ताकि आप इधर-उधर वाला भाग ना वो छोड़ दो. जो जो आप कंपाइलेशन का नाम लेंगे या ले रहे हैं या सोच रहे हो मन में अपने दिमाग में, दैट विल टोटली बी वाइंडेड अप. इंडिया इंद्रा अविया इंद्रा इज बिटवीन इंडिया एंड रशिया. रेड फ्लैग इज बिटवीन इंडो यूएस. डेजर्ट ईगल इज बिटवीन इंडिया एंड यूएई. वहां पे यूएएफ लिखा हुआ गलत है, उसको थोड़ा करेक्ट कर लीजिए, यूएई. ईस्टर्न ब्रिज इज बिटवीन इंडिया एंड ओमान. प्रबल दोस्तक इज बिटवीन इंडिया एंड कजाकिस्तान. और कुछ आर्मी एक्सरसाइजेज है फ्रेंड्स. That is Mitra Shakti is between India and Sri Lanka. Shakti is between India and France. Yuddha Vyas between Indo-US. Nomadic Elephant is India-Mongolia. Surya Kiran is India-Nepal. Lemete is between India-Sichels. Ajaya Warrior is India-UK. And Equivalent is between India and Maldives. So this is some first question. Agar question aana hua exercises mein se, toh this is the list aapka kaam isse ho jayega. This is the way I would be teaching. मैं ये नहीं बोलूँगा कि ये exercise में इतने ships ने participate किया, इतने इसने participate किया, और ultimately वो एक छोटा सा बोल दूँगा वो India Surya Kiran India Nepal था. जितना आपके काम का है, that is what it would be there. जी, I think I'm late. आपकी class is important for prelims. Definitely. प्रीवियस इकोनॉमिक सर्वे इज इंपॉर्टेंट. देखिए जी, इकोनॉमिक सर्वे में आप एनालिसिस करेंगे इकोनॉमिक सर्वे का. इकोनॉमिक सर्वे में वो डेवलपमेंट दी जाती है जो पिछले साल की होती है. अब ये तो बात मानते हैं, पिछले साल का मतलब अगर आप 2019 का नहीं आया है बिकॉज ऑफ द इलेक्शन, तो आप करंट अफेयर से आपको कवर करवा रहा हूं ना मैं. अगर आप 2018 वाला फोकस करोगे फ्रेंड्स, तो उसमें 2017-18 की डेवलपमेंट है एंड इकोनॉमिक्स इज करंट. अब समझने की कोशिश करिए, अगर इकोनॉमिक्स से 12 क्वेश्चन आएंगे, बड़ा बहुत ही डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रैक्टिकल, चार क्वेश्चन करंट के होने वाले हैं, तीन चार क्वेश्चन आपके इसके कंसेप्चुअल होने वाले हैं, और तीन चार क्वेश्चन आपके इंप्लीमेंटेशन पार्ट के होने वाले हैं. गुड फैक्ट उठ सकते हैं. इस हिसाब से क्वेश्चन आते हैं फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है कि ये हो गया वो, ऐसा नहीं, कुछ भी नहीं आता. यूपीएससी इज बहुत ही सुलझा हुआ इंस्टीट्यूट है, और देयरफॉर द क्वेश्चंस आर फॉर्मड इन अ वेरी सिंपल वे. जैसे लास्ट ईयर एक क्वेश्चन था, The last year question was that इनमें से कौन सी क्रॉप का एमएसपी नहीं मेजर नहीं दिया जाता. फ्रेंड, इसके लिए किसी को सिखाने की जरूरत नहीं है, बस एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग की जरूरत है. वन ऑफ द ऑप्शन दैट वाज देयर इन द एग्जाम वाज कॉफी, और चार में से सिर्फ एक ही ऐसा ऑप्शन था जिसमें कॉफी दिया हुआ था, बाकी नहीं था. अगर आपको पता है कि कॉफी गरीबों का प्रोडक्ट नहीं है, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया. तो दिस इज I with the passage of time while discussing these factual knowledge would also be discussing कि ऐसे question जब आएंगे आपको किस तरीके से solve करना है. जब मैं MSP करवा रहा हूँगा, तो these are the things which I have to tell. It is my responsibility कि आप MSP सबका नहीं याद रख सकते ना, but there has to be way कि हम किस तरीके से current affair की तैयारी करनी होती है. चलो आगे चलते हैं.
Now, next is diplomacy. Friends, there are different types of diplomacies that are there. 9 different levels are diplomacies are there. 1.5 bhi kuch log bolte hain. But UPSC ke liye aap dekhiye ki UPSC will not go that in deep. Samjhne ki koshish kariye. Therefore, what is important is aapko pata hona chahiye ki kitne level ki diplomacy hai aur kaun se track pe kaun si diplomacy ko aap implement kar sakte ho. Take for example, track 1 is government to government. Track 2 is professionals will be involved. Track 3, it is a businessman who would be involved. Track 4, it is a private citizens who would be involved. Track 5, research, training and education would be involved. Track 6, the peace activists, they would be involved. Track 7, religion would be involved. Jaise for example, when India and Pakistan aapas mein thode se relation kharab ho gaye the, India sent its representative. The representative who was sent was Shri Shri Ravi Shankar. Why? Because the track 7 diplomacy was adopted by the government ki Nepal is basically a Hindu country. Agar kisi dharmic preacher ko head ko beja jaye, iski manyata wahan pe bhi ho sakti hai, so he could be in a position to have a win-win situation for the country. Therefore, track 7 religion becomes very much important. Track 8 funding, when you fund the countries. Track 9, for example, the inner circle media and the public opinion that matters. So therefore, this is the way. Track aapko track diplomacy. Aapke newspapers mein kya hota hai? Track 1 diya hoga, kabhi kabhi track 2, track 3 diya hoga. Iske baad nahi. But this is not your job, friends, ki aap poore ke poore track diplomacy dhoondte rahoge. It is our responsibility and I would be covering it over here. Next thing is, this is being taken from Kurukshetra magazine that is coming about the silk. Aur yahan se question aa chuka hai. Ab agar silk ke bare mein dhoondoge ek jagah pe ikattha aapko nahi diya hua, lekin agar aap regularly Kurukshetra magazine pad rahe ho aur kabhi kabhi yojana mein aata hai lekin regularly Kurukshetra mein aata hai, agar aap Kurukshetra magazine pad rahe ho to aise factual information aapke paas mil jati hai which can be directly used. Aur bahut baar aisa hota hai friends, it is a government source, UPSC line by line wahan se utha ke aapko direct question de deti hai. Therefore, the different types of silk that are there is mulberry silk, tropical tusser, oak tusser, eri and muga. These are the 5 types of the silk that are there. Along with this, what else you have to know? Anji, good evening, Shovasa. Other than silk, other than mulberry, when all of these will be grouped together, they are known as vanya silk. VANYA, when all mulberry ko chhod ke, pehle ko chhod ke, aage wale 5, second, aage wale 4, second, third, fourth and fifth, when these are grouped together, they will be referred to as vanya silk. In the context of India, India is the second largest producer of silk in the world after China and also the second largest consumer also. Next important point that is there for the silk is, India is the only country that produces all the 5 varieties of silk. Not only this, but also hold a global monopoly for the production of the Muga silk. Aapko hai na Muga silk fifth mein jo bataya hai. Next point about silk only. Almost all states except Rajasthan and Gujarat, they are involved in the production of one or the another variety of silk. Har jagah pe silk kiya jata hai. But one or the another variety. Sirf do states ko chhod ke, there's a Rajasthan and there Gujarat. Next, major mulberry silk producing states that are there are Karnataka, Andhra Pradesh, West Bengal, Tamil Nadu and Jammu and Kashmir. Wahan pe mulberry silk ka major production hai. Together these five states, they account for 96% of the country's total mulberry raw production of silk. Not only this, but India and China, both of these countries, they account for approximately 98% of the global silk production. This is something that can come for silk. Silk ke baare mein aapko directly main magazine bata raha hun. I would be referring the sources ki main kahan kahan se aapko utha ke karwa raha hun. That would be done. And aapko jo silk ke baare mein karwaya, that is directly taken from Kurukshetra. Next is lakh, also again taken from Kurukshetra. What is important for lakh is, India is holding, or India holds the monopoly in the world trade for natural resins and gums. Kaun kaun se, for example, lakh, for example, guar gum, for example, karya gum. So India holds almost a monopoly in the world trade to an extent that 5 Indian states, they are contributing to 95% of India's lakh production.
कौन कौन सी स्टेट है, झारखंड 58, तो सिर्फ झारखंड में हो जाता है 58%, दैट इज फॉलोड बाई छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एंड उड़ीसा। एंड लाख, आपको ये इंप्लीमेंटेशन पार्ट का पूछा जा सकता है कि लाख का कहां कहां पे यूज होता है। लाख का इट इज यूज फॉर डाइंग फैब्रिक, इट इज यूज फॉर फिलिंग गोल्ड एंड सिल्वर ऑर्नामेंट्स, गोल्ड सिल्वर ऑर्नामेंट जो ऊपर बीड्स लगे होते हैं उसके अंदर डालने के लिए, बैंगल्स डालने के लिए फॉर द गर्ल्स एंड फॉर अदर पर्सन्स ऑल्सो, वहां पे लाख यूज करते हैं, लाख के बैंगल्स बनते हैं। वुड पॉलिश के लिए, जैसे फॉर एग्जाम्पल डोर्स एंड अदर थिंग्स उनको पॉलिश, वुडन पॉलिश करवाते हो तो वहां पे आपको लाख की यूज जरूरत पड़ती है। टेनरी फॉर एंड डाइंग ऑफ द लेदर, लेदर को डाई करने के लिए, और कॉस्मेटिक्स में भी लाख का यूज होता है। लाख इंसेक्ट्स आर ओबाइविपोरस इन नेचर। नेक्स्ट, दिस इज व्हाट वाज गिवन इन कुरुक्षेत्र रिगार्डिंग द लाख दैट केम। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज फॉर एग्जाम्पल, ये न्यूज़पेपर्स में से आया हुआ है, अलग अलग जगह पे कुछ ना कुछ दिया हुआ था। फॉर एग्जाम्पल हंटिंगटन डिसीज क्या होता है, इट इज बेसिकली व्हेन अ पर्सन इज अनेबल टू डिटेक्ट दैट व्हाट ऑर्डर इज कमिंग, कौन सी स्मेल आ रही है उसको अनेबल, उसमें डिटेक्ट करने में प्रॉब्लम हो रही है तो उसको बोलते हैं हंटिंगटन डिसीज। अनदर थिंग दैट केम अप फॉर एग्जाम्पल दिस इंडिजिनियस ब्रीड्स ऑफ कैटल, ये मैं कवर करवा रहा हूं आपको साइंस रिपोर्टर से। व्हाट केम इन साइंस रिपोर्टर वाज दैट कि कौन कौन सी इंडिजिनियस ब्रीड्स ऑफ कैटल है, देयर आर वेरियस आर देयर, सेकेंड में थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है, जी आई एन की जगह पे गिर होना चाहिए था, इट इज साहिवाल, गिर, कंकरेज, थर पार्कर, रेड सिंधी, दीज आर इंपॉर्टेंट, ऐसा नहीं कि इनको छोड़ के और नहीं है, बट दीज आर इंपॉर्टेंट इंडिजिनियस ब्रीड्स ऑफ कैटल दैट आर देयर। ज्योग्राफी ऑप्शनल एंड आई completed but confused it, so after this please make path clear for you. हाँ जी, definitely will do. चौधरी नितेश पाल, आप एमसी का एमसीक्यू का क्या कह रहे हैं? Next is important is this again was this again also had come in science reporter only about Camel Lamjau National Park. Friends, it is the world's largest and the only floating national park that is there. It is lying in the southern zone of Manipur. बहुत बार question ये पूछा जा सकता है कि ये मणिपुर में तो lie करता है लेकिन north में करता है कि south में करता है? Very much important. Next is various animals are found over here and important animals among them are Indian python, sambar, hog deer, golden cat, large Indian civet, viper bro, antler deer. So these are the animals that are found. Next important thing about this Manipur is a Loktak lake is also known as bird's paradise because various important birds like black kites, myna ke bare mein UPSC question pucha ja chuka hai, upar aapko animal bataya hai hog deer, iske bare mein UPSC mein question ja chuka hai, pucha golden cat ke bare mein aa chuka hai. एनिमल्स हम बर्ड्स हम कंटिन्यू करती हैं, ब्लैक काइट्स, माइना, स्काई लार्क, ईस्ट हिमालयन किंगफिशर, तो दीज आर द इंपॉर्टेंट बर्ड्स विच आर फाउंड इन मणिपुर इन कैमल लमजाओ नेशनल पार्क। नेक्स्ट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट अगेन, दिस वो केम इन योजना मैगजीन, ज्योग्राफिकल इंडिकेटर्स कि कौन सी स्टेट में, दिस वॉज रिसेंटली इट वॉज सम ऑफ देम वर गिवन इंडिकेटर का टैग इनको मिल गया था और कुछ इन्होंने अपनी तरफ से दिया हुआ था योजना मैगजीन में। ज्योग्राफिकल इंडिकेटर्स कौन सा इंडिकेटर वॉज इन न्यूज एंड इट इज कमिंग फ्रॉम विच स्टेट, फर्स्ट इज बंदनी, इट इज फ्रॉम राजस्थान, कंठा इज फ्रॉम वेस्ट बंगाल, तंचोई इज फ्रॉम गुजरात, कंजीवरम इज फ्रॉम तमिलनाडु, कोटा डोरिया इज फ्रॉम राजस्थान एंड एकाथ इज फ्रॉम ओडिशा। दीज आर द वेरियस ज्योग्राफिकल इंडिकेटर्स विच आर देयर विच वॉज इन न्यूज इन लास्ट सम अप्रोक्सीमेटली अराउंड 6 months पहले, तो उसके कंटेक्स्ट में कौन कौन सी स्टेट में से आते हैं। नेक्स्ट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट, काफी बार न्यूज में रहा, इट इज वाइफ एक्स प्रोजेक्ट एंड नॉट वाइफ एक्स प्रोजेक्ट। वाइफ एक्स प्रोजेक्ट बेसिकली इट इज अ प्रोजेक्ट विच विल बी फोरकास्टिंग द विंटर फॉग ऑन द टाइम एंड स्पेशल स्केल। अगर विंटर फॉग को फोरकास्ट करेगा एंड दिस प्रोजेक्ट वुड बी फोरकास्टिंग वुड बी डन फॉर अप्रोक्सीमेटली 6 hours। अगर आप फोरकास्टिंग कर रहे हैं तो क्या होगा कि फॉग के बारे में पता लग जाएगा, विंटर फॉग के बारे में, एंड दैट वुड बी यूजफुल फॉर द एविएशन सेक्टर, दैट विल बी यूजफुल फॉर द ट्रांसपोर्ट सेक्टर एंड विल ऑल्सो डेफिनेटली बी लीडिंग टू द रिडक्शन इन द ह्यूमन लाइफ, द लॉस ऑफ लाइफ ड्यू टू एक्सीडेंट्स एंड अदर थिंग। सो वाइफ एक्स प्रोजेक्ट फॉरकास्टिंग के लिए है, विंटर फॉग के लिए, बेसिकली 6
आर्ट्स की फॉरकास्टिंग वहां पे करी जाएगी। नेक्स्ट इज मेजर ट्राइब्स इन इंडिया, ये डायरेक्टली मैंने उठाया है, बहुत बार अलग अलग जगह पे न्यूज़पेपर्स में, हिंदू में, इंडियन एक्सप्रेस में, अलग अलग पेपर्स में स्कैटर्ड आ रहे होते हैं, बट इट इज गिवन इन अ सिंगल टेबल इन द मनोरमा ईयर बुक, और वहां से डायरेक्टली आपको वो वहां से जरूरत ना पड़े करने की, लेकिन इसलिए यहाँ पे दे रहे हैं। यहां से क्वेश्चन बहुत बार आया फ्रेंड, इसी टेबल में से क्वेश्चन बहुत बार आया, इसलिए व्हाट आई से इज यू शुड नो व्हाट नॉट टू रीड देन व्हाट टू रीड, ताकि आप कम से कम सही तो पढ़ो, मेहनत तो सब कर रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे बच्चे होते हैं सदैव सम स्टूडेंट्स जो एक महीना पढ़ते हैं और अपना प्री निकाल के ले जाते हैं, और कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो दो साल से पढ़ रहे हैं, तीन साल से पढ़ रहे हैं, लेकिन प्री नहीं हो रहा। फ्रेंड्स एक बात तो समझ रहे हो ना, प्रैक्टिकल बात, कि कुछ तो अप्रोच में प्रॉब्लम है। बुक सबको पता है यार कि लक्ष्मीकांत पढ़नी है, शंकर पढ़नी है, ज्योग्राफी एनसीईआरटी पढ़नी है, ये पढ़ना है, जीसी लॉन्ग पढ़ना है, किसको नहीं पता, लेकिन सिलेक्शन क्यों नहीं हो रही है फ्रेंड्स, प्री क्यों नहीं क्वालिफाई हो रहा। तो दिस इज व्हाट यू हैव टू एनालाइज, कि व्हाट आर द इंपॉर्टेंट फैक्टर, कि क्या क्या मैंने पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना। कंपाइलेशंस की बात हो रही है यार, अगर अपना सिर्फ एक सबके पीछे मत पढ़ो, मैंने कहता हूं मेरी भी बात मत मानना, जस्ट सी कि जो करवा रहा हूं उसमें से क्वेश्चन आए हैं कि नहीं आए हैं। पिछले तीन साल से हाइएस्ट नंबर ऑफ क्वेश्चन आए हैं। करंट अफेयर की मैंने लास्ट ईयर में क्या किया था, आई जस्ट डिक्टेटेड, कुछ डिक्टेट करे हुए थे, 150 पेज थे, इट इज इवन अवेलेबल इन द मार्केट नाउ। उस 150 पेज में से करंट अफेयर में, जैसे मैं ये आपको करवा रहा हूँ, ज्योग्राफी का कुछ क्वेश्चन है जो करंट में आ रहा होता है, उसी में से अप्रोक्सीमेटली 25-30 क्वेश्चन केम। इससे ज्यादा क्या हो सकता है कि 150 पेज में से आपको 25-30 क्वेश्चन मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि मैं पूरे का पूरा इतिहास नहीं सुनाता, जो दो तीन पॉइंट है काम के जिससे प्री आ सकता है, सिर्फ वही अगर जरूरत है समझाता हूं और फिर उसको डिक्टेट करवाता हूं, दैट इज व्हाट आई एम स्ट्रांग। इसी हिसाब से फॉर एग्जाम्पल मेजर ट्राइब्स, अबोर इज फाउंड इन असम एंड अरुणाचल प्रदेश, अदि अप्तमी एंड खम्पटी आर द इंपॉर्टेंट ट्राइब्स दैट आर फाउंड इन अरुणाचल प्रदेश। अंगमी आपको नागालैंड में मिलेगी, बडागज ये आ चुका है, अंगमी आ चुका है, बडागज आपको तमिलनाडु में मिलेगा, बैगज एंड बील्स आपको मध्य प्रदेश, राजस्थान और आपको गुजरात में मिलेंगे, बूटिया ट्राइब आपको सिक्किम में मिलेगी, बिरहोर बिहार में, बोडोज असम में, चंचूज आ चुका है आंध्र प्रदेश में, गैरो खासी आपको मेघालय में, गौंड मध्य प्रदेश, बिहार, उड़ीसा एंड आंध्र प्रदेश में मिलेगा, इरुलाज यू विल फाइंड इन तमिलनाडु, जराबाज इन अंडमान, कनीज इन केरला, कचारीज एंड करबी इन असम, खौंड इन उड़ीसा, कोल इन मध्य प्रदेश, कुकीज आ चुका है कई बार इन मणिपुर, लेपचाज आ चुका है, रोंगपा आ चुका है इन सिक्किम, लुशई आ चुका है इन त्रिपुरा, मेटीजा बहुत बार न्यूज में सुनते हो इन मणिपुर एंड नागालैंड, मीना मोस्ट एवरीवन नोज इन राजस्थान, मीरी इन असम, नदर सम मोर आर देयर, मुंडास आर इन बिहार, ओरांस इन बिहार एंड उड़ीसा, ऑंजस इन लिटिल अंडमान, देन रबहास इज देयर, रबहास आपको असम में मिलेंगे, संथाल्स आपको बिहार और वेस्ट बंगाल में मिलेंगे, रिम आपको नागालैंड में मिलेगा, टगिन आपको मिलेगा अरुणाचल प्रदेश में, टोडा आपको तमिलनाडु में, यूरालीज केरला एंड जलियांग इन नागालैंड। तो फ्रेंड्स डायरेक्टली अगर इसी हिसाब से पढ़ोगे, आई कैन अंडरस्टैंड कि देयर मे बी सम स्टूडेंट्स हु मे बी थिंकिंग यार एक टेबल है इसको याद कैसे रखा जाए, लेकिन फ्रेंड्स यूपीएससी वॉज योर चॉइस। अगर टू द पॉइंट पढ़ना है तो आपको, मैं मानता हूं कि इसको सबको टेबल को एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम टू रिमेंबर इज नॉट दैट इजी, बट किसने बोला कि एग्जाम के लिए आपका व्हेन आप, और सबको याद रखने की जरूरत नहीं है, आप अगर चार बार उसको पांच बार पढ़ लोगे आपके जहन में उतर जाएगा, एंड देन इट वुड बी कंपैरेटिवली सिंपल एंड कंपैरेटिवली इजियर फॉर यू, वहां पे देख के आपको याद आ जाएगा, और प्रीलिम्स इज जस्ट अ मेंटल गेम। अगर आप देख के आपको याद आने लगे ठीक है, संथाल्स कहीं बिहार के आसपास से, सेमास कहीं नागालैंड के या नॉर्थ ईस्ट के पार्ट थे, टोडास तमिलनाडु आ चुका ऑलरेडी, दिस इज वेरी मच इंपॉर्टेंट, आपको देख के याद आ जाएगा, इसी हिसाब से दैट इज व्हाट द अप्रोच हैज टू बी। इसलिए फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, इट टेक्स सम टाइम टू रिमेंबर, इट टेक्स सम टाइम टू रिकॉल, बट व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज आपको एक जगह पर सब कुछ मिल जाएगा, लिमिटेड आपको मिलेगा, ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा हो जाएगा, यू गेट लिमिटेड, लिमिटेड नंबर ऑफ पेजेस यू वुड बी गेटिंग, उस लिमिटेड नंबर ऑफ पेजेस से ही आपको काम हो जाएगा। नेक्स्ट इज, यहां से क्वेश्चन दो बार आ चुका है और ये डायरेक्टली आई एम टेकिंग अप फ्रॉम मनोरमा ईयरबुक, स्पेशल फोर्सेज ऑफ डिफरेंट कंट्रीज,
इंडिया का है आपको पता है एनएसजी इज अ स्पेशल फोर्स, जर्मनी का है जीएसजी 9, फ्रांस का जीआईजीएन, यूके का एसएएस, यूएस का डेल्टा फोर्स, शेरल मटकल इज फ्रॉम इजराइल। तो यहां से क्वेश्चन आ चुका है, शेरल मटकल आ चुका है, डेल्टा फोर्स एसएएस आ चुका है, जीआईजीएन जीआई जीएसजी आ चुका है। सो यहां से क्या क्वेश्चन आ सकता है, मैच द फॉलोइंग, विच ऑफ द स्पेशल फोर्स बिलोंग टू विच कंट्री। तो डायरेक्टली यहां से करेंगे, इधर उधर देखने की जरूरत नहीं, टू द पॉइंट आई हैव टू, यू कैन डू इट। Yes, current affair would be sufficient for prelims. आपको जितना 150-200 पेज आपको करवा दिया, 150 पेज approximately it would be sufficient. 150 pages के आसपास आपको करवाया जाएगा, that would be more than sufficient. उससे आपका prelims का काम हो जाएगा. Next is various awards are coming. तो friends एक बात समझनी पड़ेगी, कुछ 4-5 साल पहले जो क्वेश्चन आ रहे थे वो आ रहा क्वेश्चन आ रहा था कि कौन सा अवार्ड किसको मिला है, बट नाउ द क्वेश्चन दैट इज कमिंग दैट मे बी कमिंग वो पता होना चाहिए, बट कौन सा अवार्ड किसकी और कौन कौन सी कैटेगरी में दिया जाता है, दैट इज वन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आपको जो डेफिनेटली पता होना चाहिए। इसके लिए जैसे फॉर एग्जाम्पल आई एम कवरिंग सम रमन मैगसेसे अवार्ड दैट इज देयर, इट इज अ अवार्ड फ्रेंड दैट इज गिवन इन फिलीपींस एंड इट इज गिवन फ्रॉम 1958 फॉर मेकिंग कॉन्ट्रीब्यूशन इन सिक्स डिफरेंट फील्ड्स दैट आर देयर आर गवर्नमेंट सर्विसेज, पब्लिक सर्विस, कम्युनिटी लीडरशिप, जर्नलिज्म, लिटरेचर, क्रिएटिव कम्युनिकेशन एंड आर्ट, पीस एंड इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग, इमरजेंट लीडरशिप। तो अगर किसी इंडियन को मिला है देन वी वुड बी कवरिंग आगे जैसे और कवर करेंगे करंट अफेयर का पार्ट, लेकिन आपको यह भी पता होना चाहिए कौन देता है इस अवार्ड को एंड फॉर वॉट कैटेगरीज द अवार्ड इज बीन गिवन। नोबल प्राइज फॉर एग्जाम्पल It was established in 1895 and it is being given from 1901. और कहां पे दिया जाता है? It is given in Stockholm in Sweden. कौन कौन सी कैटेगरी में दिया जाता है? Physics, chemistry, economics, physiology or medicine, literature and peace. It is given. लेकिन इनमें से initially it was only the 5 prizes that were given, 5 दिए जा रहे थे, but economics was added later on and it was added in 1969, first point. Second point, out of the 6 prizes that are there, the 5 prizes they would be given in Stockholm in Sweden, but one prize that is peace prize that would be given at Oslo in Norway. So kis kis ko mila hai that is important, lekin kon kon si category mein diya jata hai ye pata hona chahiye, aur two exceptions are there, jaise peace prize aapko Sweden ki jagah pe wo Oslo Norway mein diya jayega, aur out of the 6 category one category that is economics that was added later on. Next is Kavli Prize that was there, that is established in 2005, and uske baad dena kab se shuru hua, they started giving this इसको कवली प्राइज देना शुरू किया, देते किस लिए हैं? फॉर मेकिंग कंट्रीब्यूशन एस्ट्रोफिजिक्स, नैनो साइंसेज एंड न्यूरो साइंसेज, इन एरियाज में कंट्रीब्यूशन के लिए उनको दिया जाता है। नेक्स्ट इज क्वीन एलिजाबेथ प्राइज फॉर लिटरेचर, इट इज गिवन फॉर इंग्लिश लैंग्वेज एट लंडन, इट इज स्टार्टेड फ्रॉम 2013। अनदर प्राइज इज वेरी मच इंपॉर्टेंट इज टैंग प्राइज, Tang Prize friends, it was given at Taiwan, established by Samuel Yen and given for four different categories. For example, sustainable development के लिए दिया जाता है, biopharmaceuticals के लिए दिया जाता है, sinology मतलब the study of Chinese language and Chinese custom इसके लिए दिया जाता है, and rule of law इन चीजों के लिए दिया जाता है। Next important thing that is there is Blavatnik National Award for Young Scientist. ये किसको दिया जाता? इट इज अवार्ड दैट इज गिवन इन न्यूयॉर्क टू दोज रिसर्चर्स हुज एज इज लेस देन 42 इयर्स ऑफ एज एंड हु आर वर्किंग इन लाइफ एंड फिजिकल साइंसेज एंड एट इंजीनियरिंग एट द इंस्टीट्यूट इन न्यूयॉर्क। द प्राइज वाज स्टार्टेड टू बी गिवन फ्रॉम 2007, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट इज फ्रेंड्स, बहुत बार न्यूज में आता है विलफुल डिफॉल्टर, विलफुल डिफॉल्टर, लेकिन विलफुल डिफॉल्टर होता क्या है, व्हाट क्वेश्चन क्या बन सकता है, विच ऑफ द फॉलोइंग आर द एसेंशियल कंडीशन वेयर द पर्सन कुड बी कंसीडर्ड एज अ विलफुल डिफॉल्टर, दे आर फोर कंडीशंस आर देयर, और रिसेंटली जैसे फॉर एग्जांपल दिस
The recently, for example, this Kingfisher Wala, that person, Vijay Mallya, he has been declared as a willful defaulter. Now, what are the criteria for it? Pehla criteria, a borrower who does not pay even when that person has the ability or the capacity to make a repayment. That is firstly. Secondly, he has not used the loan for the purpose for which it was followed and diverted the money. Jis kaam ke liye paisa liya tha, uske liye hi use nahi kiya, but aur kisi kaam ke liya. On a lighter side, you can think ki Vijay Mallya ne airlines ke liye paisa liya, but used for making calendars. Third point, he sells the assets which were given as security against the loan that was taken by him, but he's selling the asset which was against which the loan was taken, but without informing the lender. That would also be categorized as a willful defaulter. Next is, he has simfered off the funds, paise uda diye hain, and now the money is not available with him in the form of the asset. Then also a person would be considered as a willful defaulter. Cochin Airport, Modi, alag alag discussions chal rahi hain. Actually, kya ki there is some network issue. Main thoda sa aage chal raha hun. Aapka comments, they are coming approximately 1 or 2 minutes later. Sarabjit, Sarkar, think that you are saying Sarfazi Act or RBI would not be applicable to them. Agar aap willful defaulter ke baare mein pooch rahe hain, to recently a law has been made by the government jiske under unki properties confiscate kar li jayegi. So Sarfazi that was there, usko hum accumulate karke achhe tarike se implementation ki, jaise economic offenders ka abhi act bana hai, uske under this Vijay Mallya has been declared as the first economic offender. उसके अंदर कैटेगराइज कर गया है. उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी अब. He has been categorized as an economic offender. भाग गए चुके थे पहले. उसकी वजह से इस एक्ट के अनुरूप को लेके आया जाएगा. शिवराय, डेफिनेटली मैप्स आपको करवाऊंगा मैं. काफी कॉम्प्रिहेंसिवली करवाऊंगा. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इज मेजनाइन कैपिटल. बहुत बार न्यूज में आता है, इकोनॉमिक टाइम्स में आता है, और कई बार स्टूडेंट्स इधर उधर रह जाता है. Mezzanine capital is a capital that allows a business to obtain capital through loan without any collateral. Thought ki jagah pe through loan hona chahiye tha, thoda typing mistake hai. A person can obtain the capital through the loan without paying anything or without keeping anything as a collateral or as a loan. उस अगर इस कैपेसिटी में हो कोई, उस कैपिटल को, उस वेल्थ को दैट हैज बीन टेकन, दैट वुड बी कैटेगराइज्ड एज अ मेजनाइन कैपिटल. यानी चौधरी नितेश पाल, यस 100 करोड़ का एक लिमिट रखा हुआ है कि 100 करोड़ के ऊपर की जब बात होगी, कोई बंदा इंसान छोड़ के भाग जाए हिंदुस्तान, देन दैट वुड बी कैटेगराइज्ड एज इट. जब मैं आपको इकोनॉमिक ऑफेंडर्स विल करवाऊंगा, एक्ट करवाऊंगा, तो मैं ये सब पॉइंट बाय पॉइंट आपको एक्सप्लेन करने के बाद डिक्टेट आपको नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेंगे. नीट टूडेट कुरुक्षेत्र योजना मैगजीन नाउ. अभी किसी चीज की जरूरत नहीं है शोभा सा. अगर आप क्लासेस देख लोगे, योजना, कुरुक्षेत्र, साइंस रिपोर्टर, इंडिया एयरबुक, मनोरमा, और फॉर एग्जांपल व्हाट एवर न्यूज पेपर आर कमिंग, और फॉर एग्जांपल जो आपको कंपाइलेशन भी मिल रही है, आई विल पुट अ परमानेंट फुल स्टॉप टू इट. अगर आप रेगुलर मेरी क्लासेस देखोगे तो किसी चीज की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी और देखने की. Next is an AWARE project that was in news. AWARE is Atmospheric West Antarctic Radiation Experiment. It is basically an experiment that was done to study the influence of the weather pattern in Antarctica. कहाँ पे? Over the mid-tropics and over the mid-tropical latitude. वहाँ पे where changes in the weather pattern से क्या effect हो रहा है Antarctica में, उस effect को study करने के लिए जो project है, that was project AWARE. Next that is important is, for example, नेवी. तो जैसे अभी पुलवामा है ना, कुछ काफी न्यूज में ऐसी चीज रहती है. तो वहां पे आपको पता होना चाहिए, दिस इज डायरेक्टली टेकन फ्रॉम इंडिया एयरबुक. अभी आई नहीं है, लेकिन दिस थिंग्स आर डेफिनेटली, कुछ चीजें परमानेंट होती है, वो हर साल रिपीट हो रही होती है. तो नेवी में हाईएस्ट पोस्ट क्या है, उसके बाद फिर नीचे नीचे वाली. द हाईएस्ट इज एडमिरल, देन कम्स वाइस एडमिरल, देन रियर एडमिरल, देन कमांडर, देन कैप्टन, उसके नीचे कमांडर, लेफ्टिनेंट कमांडर, लेफ्टिनेंट एंड सब लेफ्टिनेंट. जी निशान, हेलो. देन इज फॉर द आर्मी ऑल्सो.
फॉर द आर्मी की बात करते हैं, इट इज द हाईएस्ट इज जनरल, देन लेफ्टिनेंट जनरल, देन मेजर जनरल, देन ब्रिगेडियर, देन कर्नल, देन लेफ्टिनेंट कर्नल, उनके नीचे मेजर, उसके नीचे कैप्टन और उनके नीचे लेफ्टिनेंट. नेक्स्ट इज थर्ड इज एयरफोर्स. एयरफोर्स में बेसिकली हाईएस्ट इज एयर चीफ मार्शल, देन एयर मार्शल, देन उनके नीचे वाइस एयर मार्शल, देन ग्रुप कैप्टन और एयर कमांडर, देन ग्रुप कैप्टन, उनके नीचे विंग कमांडर, फिर स्क्वाड्रन लीडर, देन इट इज द फ्लाइंग लेफ्टिनेंट एंड देन द फ्लाइंग ऑफिसर. दिस इज द क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, हाईएस्ट पोस्ट एयर चीफ मार्शल और उसके सबसे लोएस्ट पोस्ट आएगी एयरफोर्स में, दैट इज ऑफ द फ्लाइंग ऑफिसर. नेक्स्ट नेक्स्ट इज बहुत बार न्यूज पेपर में आता है, इंडिया एयर बुक में डायरेक्टली दिया है, हाइड्रो प्रोजेक्ट. There are different hydro projects that are there and some of them are under the different ministries also. For example, if a project that is there or whose project is less than 25 megawatt, that would be under the Ministry of New and Renewable Energy. If a project that is there where that is more than 25 megawatt, it would be categorized under the Ministry of Power. With the projects which are up to 100 kilowatt, those hydro projects, they are referred to as micro hydro projects. Mini jo honge up to 200 kilowatt, unko aap mini hydro projects bolenge, aur small honge up, that would be from 2001 to 2500 kilowatt ke honge, those projects would be categorized as small projects. जी अब विकास साहब बात कर रहे हैं फ्लाइट की जगह, फ्लाइंग की जगह पे कहां पे है, फ्लाइंग लेफ्टिनेंट की जगह पे फ्लाइट लेफ्टिनेंट बोल रही हैं. ओके नेक्स्ट इज पर्सन्स राइट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट दैट वाज देयर. फ्रेंड्स द सेंसस ऑफ 2016 सेज दैट अप्रोक्सीमेटली 2.21% ऑफ द टोटल पॉपुलेशन इज सफरिंग फ्रॉम डिसेबिलिटी. द एक्ट दैट हैज रिसेंटली विल रिप्लेस द पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट दैट इज फ्रॉम 1995 एंड नॉट ओनली दिस बट इंडिया विल ऑल्सो बिकम compliant with the United Nations Convention on Persons with Disability, which India ratified in 2007. Okay, because kabhi typing mistake ho sakta hai, no problem. I'll take care of it. Okay. Next is, now what are the provisions under this? The provision is ki pehle 7 disabilities thi under the Act of 1995. The disabilities have been increased from 7 to 21. Jaise pehle thi blindness, लॉ की जगह पे लो विजन कर दीजिए, लो विजन, लेप्रसी, हियरिंग प्रॉब्लम, लोकोमोटिव प्रॉब्लम, मेंटल रिटार्डनेस और मेंटल इलनेस. न्यू एडेड आर हिमोफीलिया, थैलेसीमिया एंड अदर्स, दीज आर द न्यूली एडेड. रिजर्वेशन 3-4% कर दी है इन द गवर्नमेंट जॉब्स. कोटा इन हायर एजुकेशन इंक्रीज फ्रॉम 3-5%. इंप्रिजनमेंट अगर डिस्क्रिमिनेट करोगे तो 6 महीने से लेके बढ़ा के 2 इयर्स की कर दिया है. एंड फाइन भी आपको किया है 10,000 से लेके 5 लाख. फ्रेंड्स एनीथिंग यू वांट टू आस्क फ्रॉम मी, बिकॉज ये तो मेरे आई हैव एन नंबर ऑफ थिंग्स, आज विद इन द टाइम फ्रेम ऑफ 1 ईयर 1 आवर आई वॉन्ट टू बी एबल टू कवर ऑल दिस थिंग्स. बट इफ यू वॉन्ट टू आस्क समथिंग फ्रॉम मी दैट वॉट वुड बी द वे आई वुड बी कवरिंग, I'm free for the questions. Shivnarayan, whatever classes I would be taking at this place at an Unacademy, तो आपको PDF मिल जाएगी और Unacademy Plus पे जितने भी और भी classes होंगी वहां पे भी आपको definitely PDF मिल जाएगी. There are various courses, approximately 5 courses I am taking up at Unacademy Plus. Next is some question is being asked by Vikas.
Let me check the comments where they are coming. Kindly clarify what does stands for grade A officer and commission officer. किसके कंटेक्स्ट में पूछ रहे हैं विकास साहब? हाँ जी, पीडीएफ आपको मिल जाएगा. एनीथिंग यू वॉन्ट टू आस्क मी रिगार्डिंग द करंट अफेयर, आई एम ओपन टू क्वेश्चन. यू कैन लीव अ मैसेज accordingly. और फ्रेंड्स, जितने लोगों ने those who have not watched the 90 day strategy which I have discussed on definitely on quality how to clear the prelims, definitely do watch that strategy. And you can also follow me at my YouTube channel Maluka IAS, वहाँ पे आप follow कर सकते हैं. At Unacademy पे for the benefit of the student, I am also discussing daily 10 questions. हर रोज मैं 10 question discuss करता हूँ, that is very much useful for you. और हर सब्जेक्ट से होते हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, एनवायरनमेंट, करंट अफेयर. आई एम डिस्कसिंग डेली 10 क्वेश्चंस. और आपको जब तक फॉर एग्जांपल अभी तक आपने 85 डेज पढ़े हैं आपके लिए, तो यू विल गेट 850 क्वेश्चंस, 850 क्वेश्चन के आसपास. एंड दोज क्वेश्चंस आर सोली फ्रेम्ड बाय मी ओनली, कहीं बाहर से किसी को पैसे देके नहीं बनवाया, किसी का कॉपी पेस्ट नहीं है. विद इन द डोमेन्स ऑफ यूपीएससी, जितना मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है कि यहां से क्वेश्चन बन सकता है, ओनली दोज क्वेश्चन हैव बीन फॉर्मुलेटेड. तो अनअकैडमी पे दैट इज फ्रीली अवेलेबल. वहां पे 10 क्वेश्चन का जो भी वॉइस कॉल्स होती है, वहां पे रिकॉर्डिंग्स होती है, वहां पे आप कर सकते हैं. प्राची चौहान, क्लासेस डेली होंगी? क्लासेस विल नॉट बी डेली, इट वुड बी अप्रोक्सीमेटली 2 to 3 क्लासेस दैट आई वुड बी टेकिंग अप ऑन अनअकैडमी प्लस दैट फॉर द करंट अफेयर्स. What is the name of your YouTube channel? Maluka IAS पे available है मैं. MALUKAIAS, Maluka IAS. वहाँ पे आपको मिल जाएगा. आप Unacademy पे ही देख सकते हैं. No problem in that. Parvinder Singh, where we can get this PDF? Unacademy पे जी, आपको यहीं पे आपको free PDF upload मिलेगा. नहीं तो जो भी आप देख रहे हैं, everything can is free for you only. सोनी गोयल, आपका क्या क्वेश्चन है? थोड़ा सा आई हैव अ डाउट फॉर दिस टॉपिक. विच टॉपिक प्लीज डू एक्सप्लेन समवट. जो आपका कोई पुराना मैसेज तो नहीं है? विकास सर आस्किंग इन कंटेक्स्ट ऑफ व्हाई डिफेंस ऑफिसर्स आर क्लासिफाइड एज कमीशन ऑफिसर एंड फॉर दोज सिलेक्टेड फॉर यूपीएससी आर क्लासिफाइड. वो एक अलग कैटेगराइज होती है ना, उस वहां पे आपको जाने की जरूरत नहीं है. इन द कंटेक्स्ट ऑफ एग्जाम्स की कोई जरूरत नहीं है. दैट इज द कैटेगरी दैट इज बीइंग कैटेगराइज्ड. और जो मैं कवर करवाऊंगा, आई वुड बी कवरिंग द थिंग्स इन अ वे कि अलग अलग फोर्स, ITBP है, CAPF है, CISF है, जो इंडिया एयरबुक में दिया हुआ है, कुछ आगे पीछे भी दिया हुआ है, उन फोर्सेस के बारे में कि कहां कहां पे पोस्टिंग है, व्हेन वर दे फाउंड, व्हाट आर देयर फंक्शन, दैट इज व्हाट कैन बी आस्क्ड इन यूपीएससी. वो बेफिक्र हो जाइए, मैं बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिवली इंडिया एयरबुक से और आगे पीछे से जो भी इंपॉर्टेंट है, न्यूज पेपर में भी आ रहा है, आई वुड बी कवरिंग दैट. SLR and NRC वो एक अलग चीज है. Definitely I would be covering Shiv Narayan when I would be taking up. Can't see PDF, the imprisonment of for disability. What does it mean? अगर आप डिस्क्रिमिनेशन करोगे, जो डिसेबल्ड पर्सन है उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन करोगे, तो पहले आपको 6 महीने के लिए जेल यात्रा के लिए और जेल भेजना पड़ता था, लेकिन that has been increased to 2 years. चौधरी आपको देखने को कंफ्यूज हो गया. नेक्स्ट लाइव सेशन का आपको डेफिनेटली जैसे आज पता लगा है, नेक्स्ट क्लास का भी पता लग जाएगा. बट नेक्स्ट लाइव सेशन विल डेफिनेटली, मैं एम समवट, मेरे को बाहर जाना पड़ रहा है. इट वुड बी अप्रोक्सीमेटली अराउंड 18th, 19th के आसपास मैं नेक्स्ट सेशन लूंगा जो करंट अफेयर का होगा. वो
विकास अभी तो फर्स्ट क्लास है, जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड, पहली क्लास है, वो भी एक छोटी सी क्लास है जिसमें अप्रोक्सीमेटली आधा घंटा पढ़ाया है मैंने. ट्राई टू एनालाइज की आई हैव अ लिमिटेशन ऑफ टाइम ऑल्सो, कंटेक्स्ट की एक एजुकेटर को उतना ही टाइम मिलता है पढ़ाने के लिए, और जिस तरीके से आई एम टेकिंग अप, तो इम्पॉर्टेंट किस तरीके से होता है कि व्हेन द क्लासेस आर गोइंग ऑन, तो इन क्लासेस में आई वुड बी कवरिंग इट वेरी कॉम्प्रिहेंसिवली. तो ये पहली क्लास है तो थोड़ा सा होता क्या है कि लिमिटेशन ऑफ टाइम होता है, बट व्हेन आई वुड बी टेकिंग अप अप्रोक्सीमेटली आप कह सकते हैं 25 प्लस क्लासेस, 30 क्लासेस, डेढ़ डेढ़ घंटे की मैं क्लास लूंगा. एक बात की श्योरिटी देता हूं फ्रेंड्स मैं, दिस इज फ्रॉम द पास्ट थ्री एक्सपीरियंस, थ्री इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, करंट अफेयर 150 पेज आपको इतना आता हो कि पड़ोसी को चाहे कोई भी हो, चाहे आने वाला रैंक वन हो, उसको भी नहीं आता होगा. टू द पॉइंट की करंट अफेयर की बात करते हैं, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से टू द पॉइंट करंट अफेयर की बात करते हैं, तो दिस वुड बी अ परमानेंट सॉल्यूशन दैट आई वुड बी गिविंग यू. हाँ जी, हेलो हेलो परुल, उनकी में एग्जाम देना है क्या, अभी से करंट अफेयर पढ़ना सही रहेगा? हाँ जी अमित राजपूत, अभी पढ़ना पड़ेगा आपको. बहुत बार क्या होता है यूपीएससी में, ये पिछले 2 साल का ट्रेंड है. ट्रेंड क्या है कि यूपीएससी इज आस्किंग, इवन आस्किंग दोज एक आधा क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आने लगे हैं यूपीएससी में, दोनों प्री और मेंस में आने लगे हैं. क्वेश्चन क्या होता है कि 2 साल पुरानी न्यूज होती है, उसके कंटेक्स्ट में आपको आज पूछ लेते हैं. बहुत बार ऐसे पिछले 3 साल से दीज क्वेश्चन आर बिकमिंग इन ट्रेंड, उसके लिए आई एम देयर. एनी थैंक यू बॉब. शिवन रायन, आई हैव नॉट टोल्ड यू येट, बट मैं 3 साल की करंट अफेयर कवर करता हूं व्हेन आई टेक द क्लासेस. 3 साल में क्या होगा, 2 साल में जो इंपॉर्टेंट था लेकिन आया नहीं है, पूछा जा सकता है, दैट इज व्हाट आई कवर. और 1 साल का पिछले जून से लेके इस मई तक मैं बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली करवाऊंगा. तो 3 साल का करंट अफेयर कर, क्योंकि मेरे को पता है, बीन एक्सपीरियंस दिस ईयर, मैंने 2 बार खुद इंटरव्यू भी दी है. आई एम टीचिंग इनटू दिस, आई एम इनटू दिस प्रोफेशन ऑफ गाइडिंग स्टूडेंट्स फ्रॉम द लास्ट 3 इयर्स. तो 3 साल की करंट अफेयर करवाता हूं, 2 साल जो इंपॉर्टेंट था लेकिन पूछा नहीं गया, और वो बहुत ही लिमिटेड होगा, बहुत ज्यादा नहीं होता, और 1 साल का बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली. एनीथिंग एल्स फ्रेंड्स यू वॉन्ट टू आस्क मी? बट वो डेफिनेटली, एक तो मैं 10 questions जो डेली करवा रहा हूँ Unacademy पे फ्रॉम डिफरेंट सब्जेक्ट्स, डू डेफिनेटली, दैट वुड बी ऑफ ग्रेट यूज. एंड इफ यू सब्सक्राइब मी, बहुत ही लिमिटेड सब्सक्रिप्शन है यार, जितना भी सब्सक्रिप्शन है, तो आप मेरा रेफरल कोड यूज करोगे, यू विल गेट एन एडिशनल 10% डिस्काउंट ऑल्सो. तो वहां पे आपको डिस्काउंट भी मिलेगा. लेकिन एक बात की श्योरिटी है, करंट अफेयर जितना भी आप इधर उधर से भाग रहे हो, मेरे को लगता है कि जो आधा घंटा मैंने पढ़ाया है, आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस तो डेफिनेटली आया होगा. इट्स अ टू द पॉइंट बात कर रहे हैं, इधर उधर भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी. दिस इज माय ट्रेंड, आई हैव बीन डूइंग इट. करंट अफेयर कहीं भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी. सब्सक्राइब टू Unacademy प्लस, और लिमिटेड ही आपको पैसे हैं वहां, उस पर भी आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा. हाँ जी हाँ जी, वरिंदर सिंह, बेफिक्र हो जाओ यार, दिस RRBs, NTPC टॉपिक्स अंडर द थिंग, ये सब तो उसमें आते हैं ना, प्रतियोगिता दर्पण में आते हैं, PD जो इकोनॉमिक स्पेशल आता है, आई वुड बी कवरिंग दैट. PD हुआ, मैं कवर करूंगा प्रतियोगिता दर्पण जो इकोनॉमिक स्पेशल आता है. हु इज टीचिंग हिस्ट्री? रजनीश शर्मा, आई एम टीचिंग हिस्ट्री. पारुल शर्मा, करंट अफेयर विल नॉट बी अ प्रॉब्लम, यू कैन मार्क माई वर्ड्स. और इस चीज को आप तब एनालाइज करोगे जब 2 तारीख को एग्जाम देने के बाद वहां पे बैठ के याद करोगे, यार वो सर तो थे, सरदार बंदा था, मस्त था, और टू द पॉइंट बात कर रहा था. यस अमित, एंड यू कैन ऑल्सो, मेरा ग्रुप है ना, टेलीग्राम ग्रुप भी है, वहां पे डेली रेगुलर जो भी न्यूज़पेपर्स आते हैं, मलुका IAS ऑफिशियल के नाम से है, और यूट्यूब चैनल भी है मलुका IAS, वहां पे भी आप डायरेक्टली यू कैन वॉच मी, और यहाँ पे भी मैं तो डिस्कस कर ही रहा हूँ, एक ही बात है. परुल शर्मा, आई एम कवरिंग एवरी टॉपिक ओवर हियर रिगार्डिंग द करंट अफेयर्स. PDF, please will you, Dar Shamim, if there is any link to download PDF. Dar Shamim, ये मेरे को पता नहीं है, because actually मैं
मेरा पढ़ाने में बहुत होल्ड है लेकिन मैं टेक्निकली थोड़ा चैलेंज्ड हूँ एंड आई एक्सेप्ट इट वेरी क्लियरली. तो वो जो भी लिंक होगा वो आपको देखना पड़ेगा. आई एम टेक्निकली थोड़ा सा मैं वीक हूँ लेकिन पढ़ाने में बहुत जबरदस्त होल्ड है. अग्निश अनिजा तुसी करंट अफेयर प्लस कोर्सेज दे बारे गल कर रहे हो जा फ्री अनअकैडमी बारे. गितेश इट वुड बी टेकन अप एट बोथ द लेवल्स. सम क्लासेस वुड बी देयर एट फ्री आल्सो अनअकैडमी. जैसे मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं दीस क्लासेस वुड बी फ्री एंड सम क्लासेस वुड बी एट अनअकैडमी प्लस. तो कॉम्बिनेशन में चलेगा जी दोनों में. सो फ्रेंड्स नो अदर क्वेश्चंस इफ और सेकंडली अगर फिर भी आपको कोई If you have any query, तो जैसे ही सेशन खत्म होगा फ्रेंड्स यू कैन लीव अ मैसेज. ठीक है और वहीं पे कोशिश करेगी कि जल्दी से जल्दी मैं या हमारी टीम आपको जल्दी से जल्दी रिप्लाई करे एंड इफ देयर इज एनी प्रॉब्लम रिलेटेड टू इट दैट वुड बी सॉल्वड. अमित गुप्ता विकास मालवा आप अच्छी बात है आप क्लियर कर चुके रिटर्न. यू कैन जस्ट मेल मी. आप मेल कर सकते हो मेरे को एंड वी आल्सो कंडक्ट अ फ्री इंटरव्यू सेशन. वो अभी चल ही रहे हैं. मैं इंटरव्यूज कंडक्ट करवा ही रहा हूँ. वी कैन आल्सो टेक योर इंटरव्यू और यू कैन टेक माय मेल आईडी मलुका IAS 6 MALUKA IAS 6 सिक्स डिजिट वाला 1234566 @gmail.com. कोई भी प्रॉब्लम है किसी को भी प्रॉब्लम है यू कैन मेल मी एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम बट ओनली रिगार्डिंग यूपीएससी फ्रेंड्स. चंडीगढ़ में नहीं है अभी दिल्ली बेस्ड है. पटियाला है ऑफिस हमारा. गोवा वी हैव ऑफिस and other places we have office. Shubham Sharma 3 months mein CS civil services pre ho sakta hai. Main aapko Shubham that's for everyone. I'll give you a small guide. Agar aapne aapka question hai ki 3 mahine mein pre ho sakta hai ki nahi ho sakta. When I started teaching एंड प्री में कुछ अप्रोक्सीमेटली 45 डेज बचे थे 45-46 डे बचे थे व्हेन आई टुक द फर्स्ट बैच. मी एंड वन ऑफ माय फ्रेंड बिकॉज ही टू द सर्विस आई विल नॉट नेम हिम वी टॉट फॉर अप्रोक्सीमेटली 52 डेज हमने पढ़ाया था. कुछ 55 डेज बचे हुए थे. 52 डेज पढ़ाया था एंड कवर्ड द सिलेबस सो कॉम्प्रिहेंसिवली. कुछ स्टूडेंट्स को आ रहा था कुछ नहीं आ रहा था. 26 students I was teaching. Out of 26, 22 they qualified for the mains. एक trend है, that person is already into the services. वो proper IAS बन गए थे उसी साल में. We two people were teaching at that point of a time. ठीक है. Reason of this success that was there was that to the point पढ़ाना. हाँ, लेकिन पढ़ा हम long time के लिए. 8-9 hours की class हो रही थी per day. वहीं पे पढ़ाते, वहीं पे बैठा के उनको याद करवाते. And a rigorous exercise that was there. सेम इज वॉट यू हैव टू फॉलो एट होम. मैंने एक स्ट्रेटेजी डिस्कस करी हुई है 90 डे स्ट्रेटेजी फॉर 100% सक्सेस. अब यूट्यूब पे जाओगे अनअकैडमी पे कहीं पे भी लक्ष्मण सिंह मलुका आपको मैं यूट्यूब पे अवेलेबल हूँ. यू कैन फाइंड मी ओवर देयर ऑल्सो. 90 डे स्ट्रेटेजी मैंने डिस्कस करी हुई है एंड दैट स्ट्रेटेजी वुड बी डेफिनेटली ऑफ अ ग्रेट हेल्प. मैंने यहां तक पेज मार्क करवाई हुई है. पेजेस में भी लाइन्स मार्क करवाई हुई है क्या पढ़ना है. एंड आई वुड बी कमिंग अप फॉर अनदर 2 सेशंस जहां पे आपको शंकर के पेजेस मार्क करवाऊंगा. पेजेस में से लाइंस मार्क करवाऊंगा कि आप ये लाइंस पढ़ लो. प्री के लिए इतना सफिशिएंट है. एंड सेम आई वुड बी आल्सो डूइंग फ्रेंड्स फॉर इंडिया बुक आल्सो. गितेश जी एक बार सोर्सेस दस सकते हो करंट लिए. मैं उन्हें लिए कोर्सेस फ्रेंड्स दिस गितेश आई वुड बी कवरिंग डिफरेंट 11 डिफरेंट सोर्सेज. 4 न्यूज़पेपर्स आई वुड बी कवरिंग दैट इज हिंदू इंडियन एक्सप्रेस लाइव मिंट एंड ट्रिब्यून. दीज आर द 4 पेपर्स आई वुड बी कवरिंग. देन अलोंग विद इट योजना एंड कुरुक्षेत्र दीज आर 2 थिंग्स. इंडिया एयरबुक मनोरमा ये कवर करवाया जाएगा. PIB आपको कवर करवाया जाएगा एंड 1 or more 2 सोर्सेज वुड बी देयर. 11 डिफरेंट सोर्सेज जिसका आपको करवाया जाएगा कॉम्प्रिहेंसिवली टू द पॉइंट. जैसे साइंस रिपोर्टर है
50 पेज है, अगर आपके काम का एक ही पेज है उसमें से मतलब लाइंस निकाल के अगर एक पेज बनता तो एक पेज ही डिक्टेट करवाऊंगा। विकास आपने मेल आईडी गलत लिखी है, maluka6@gmail.com, maluka के बाद आईएस डाल दीजिए, maluka6। प्रिंट फेयर टॉपिक के बाद 2018 की अलग से प्रिपेयर करना इंपॉर्टेंट लग गया। प्राची आई एम कवरिंग इट वेरी कॉम्प्रिहेंसिवली, विकास आप करेक्ट कर लीजिए। जयश्याम रीजनिंग पढ़ना पढ़ना है, रीजनिंग का यूपीएस वो एक डिफरेंट एंटायरली डिफरेंट टॉपिक चला जाएगा। विकास मेल इज अ बेटर ऑप्शन, आप मेल कर दीजिए बिकॉज नंबर इज नॉट फाइन और रेयरली मैं यूज ही नहीं करता यार फोन, अब सच बताऊं तो। 3 महीने तैयारी के लिए, हाँ जी बहुत बता दिया है, थैंक यू अमन बंगू। अनिल मेहर सर, हाउ मेनी डेज आफ्टर द टाइमिंग ऑफ न्यू सीएससी क्लास डेज। अनिल माहौर एक बार दोबारा पूछिए क्या कहना चाह रहे हैं, आई एम अनेबल टू अंडरस्टैंड। नितेश पाल, आई एम ऑल्सो अनेबल टू अंडरस्टैंड। चलिए जी, दैट वॉज ऑल फॉर टूडे, आज काफी कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कशन भी हो गई है करंट अफेयर के लिए। इफ स्टिल देयर इज एनी डाउट रिगार्डिंग कोई भी आपको टॉपिक है, मेल आईडी आपके पास है, एंड नॉट ओनली मेल आईडी, आप यहाँ पे भी मेरे को कोई भी, यू कैन लीव अ कमेंट आफ्टर द एंडिंग ऑफ द क्लास, और जितना हमसे हो सकेगा डेफिनेटली आई विल ट्राई टू गिव द हेल्प। चलिए, थैंक यू वेरी मच फॉर दिस सेशन, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर द प्रीलिम्स, एंड आई एक्सपेक्ट दैट अवर सब लोग अपने ही शिद्दत से और ईमानदारी से पढ़ेंगे, मेजॉरिटी ऑफ द पीपल वुड बी गेटिंग सिलेक्टेड दिस ईयर इटसेल्फ। थैंक यू वेरी मच फ्रेंड्स। Thank you.
Thank you.
Thank you.